नमस्कार दोस्तों, कुमार इलेक्ट्रॉनिक में फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों आज हमारे पास एक सैमसंग का टेलीविज़न आया हुआ है जो कि आपके सामने है। टीवी हमारा ऑन है, लेकिन इसमें हम अभी इसमें जो ऑडियो वीडियो इनपुट हम करेंगे और आपको एक बार दिखा देंगे। तो फ्रेंड्स देख सकते हो, हमने इसमें ऑडियो वीडियो कनेक्ट कर लिया है और जैसा कि आपको दिख रहा होगा कि इसमें कुछ भी साउंड नहीं आ रहा है। और जैसे कि अभी देख सकते हो, मैं इसको बहुत ही नज़दीकी से रिकॉर्ड कर रहा हूँ। और जहाँ तक कि मैं आपको एक बार और दिखा दूँ, इसके वॉल्यूम को छेड़ कर के इसकी आवाज़, हो सकता है वॉल्यूम लॉक को मैंने चेक नहीं किया अभी चेक आपके सामने ही चेक कर रहा हूँ मैं। तो फ्रेंड्स आपने देखा इसके जो पैनल भी है कुछ भी काम नहीं कर रहा है। और कस्टमर का कहना था कि ये कुछ 30 मिनट 45 मिनट चलने के बाद कुछ हल्की हल्की सी आवाज़ इसमें आना स्टार्ट हो जाती है, तब जाके काफ़ी घंटों के हिसाब से चलती है, तब जाके इसकी आवाज़ पूरी हो पाती है। तो चलो चलते हैं हम। स्क्रीन तो हमने देख ली इसकी और साउंड भी चेक कर लिया, इसमें कोई भी साउंड का हमें रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है। तो अभी हम इसको चलते हैं इसकी बैक साइड की तरफ और इसकी सर्किट बोर्ड को निकाल के फिर एक बार चेक करेंगे। तो जैसे कि फ्रेंड्स आप देख सकते हो, ये टेलीविज़न है ना, आप देख सकते हो बहुत ही डस्ट लगी हुई है इसमें, क्योंकि आपको सब चीज़ मैं सारी दिखा दूँ मैं। ये इसका सर्किट बोर्ड है जो मैंने आपको निकाल के दिखा रहा हूँ। इसमें कितनी बुरी कंडीशन है वो आपको दिख रही होगी। और ये शायद मेरे हिसाब से तो ये सेट पहली बार खुला हुआ है। तो सबसे पहले दोस्तों हम इसकी डस्ट को क्लियर कर लेंगे, निकाल के इसे अच्छी तरीके से साफ़ करके इसके सर्किट बोर्ड को भी, और इस पर जहाँ भी जो डस्ट में नज़र आएगी वो अच्छे से हम साफ़ कर लेंगे। उसके बाद आपको फिर बताएँगे। तो फ्रेंड्स देख सकते हो, हमने इस टेलीविज़न के सर्किट बोर्ड को आप अच्छे से दिखा दें। ये जिसमें डस्ट थी आप देख सकते हो, ये नया सा दिख रहा है। तो फ्रेंड्स देख सकते हो, हमने इसके सारे वायरिंग कंप्लीट कर लिए हैं और अब हम इसे करते हैं ऑन और एक बार फिर से इसे चेक करेंगे कि इसके सर्किट में क्या प्रॉब्लम है। तो दोस्तों हम आ गए इसके सर्किट बोर्ड की तरफ और जैसे कि अभी मैं इसको देख पा रहा हूँ, ये जो यहाँ जो आईसी लगी हुई है आपको दिखा दूँ मैं, ये हमारी साउंड आईसी है। और देख लेते हैं, वैसे तो हमें ये जो भी इसकी पिनें हैं, तो ये यहाँ से 2 पिन हमें, जैसे मैं अभी आपको दिखा पा रहा हूँ, यहाँ से अभी एक बार मैं देख लेता हूँ। तो ड्राई सोल्ड कर दे रहे हैं और एक बार इसे फिर चेक करेंगे। और भी कई सारी जगह ड्राइव हो रखी है, वो सारी ड्राइव प्रॉब्लम को मैं पहले क्लियर करूँगा। उसके बाद आपको एक बार फिर से चला के देखूँगा कि हमारी आवाज़ आती है नहीं आती है। दोस्तों अगर आवाज़ ऐसे तो आवाज़ आ जानी चाहिए, नहीं आती है तो इसमें हम फिर चेक करेंगे कि आईसी ख़राब है या कुछ और भी दिक्कत हो सकती है। तो फ्रेंड्स देख सकते हो, ये हमारे सारा सब कुछ कर लिया, ड्राई सोल्ड भी कर लिया, ये सब आवाज़ नहीं आ रही है। तो इसमें मैंने बोल्ट खोल रखा है, आप देख सकते हो, इसमें से पिच खोल रखा है और इसके हम सॉकेट को निकाल लेंगे। आप देख सकते हो ये 7297 नंबर की आईसी है। तो इस आईसी को एक बार हम बदल लेते हैं, क्योंकि ये आईसी ख़राब है, इसलिए आवाज़ हमारी नहीं आ रही है फ्रेंड्स। तो जल्दी से हम इस आईसी को चेंज कर देते हैं और फिर आपको एक बार फिर से चेक करा देंगे। तो फ्रेंड्स देख सकते हो, हमने इस आईसी को यहाँ से निकाल लिया है, आप देख सकते हो बिल्कुल अच्छी तरीके से, और प्रिंट भी बिल्कुल सेपरेट है हमारे, कोई भी टूटा नहीं है इसमें। और ये आईसी है हमारी, इसकी जो वैल्यू है आपको दिख रही होगी, ये 7297 नंबर की आईसी है। और अब इसकी जगह हम ये आईसी लगा लेंगे। और ये फ्रेंड्स आप देख सकते हो, इसके कंपैरिजन में देख सकते हो, जबकि ये कंपनी के सेट है तो कंपनी की आईसी है ये। लेकिन अगर ये अलग से मैं बात करूँ तो ये एक सेंसुई सेट की निकली हुई आईसी है, जो कि आप देख सकते हो। इसकी अगर इसको देखा जाए तो ये काफ़ी हैवी आईसी है। और इसको हम लगा के एक बार देखेंगे और देख लेते हैं। वैसे तो साइज़ में अलग है, लेकिन नंबर हमारा सेम है। और इसे लगा के देखेंगे आवाज़ आती है या नहीं आती। तो दोस्तों इसमें वोल्टेज 14 वोल्ट हमें आईसी को मिलने चाहिए, वो नहीं आ रहे हैं। इसका कारण है दोस्तों, ये जो आपको रेजिस्टेंस दिख रही होगी, ये रेजिस्टेंस ख़राब है। और जैसे कि आपको दिख रहा होगा, ये रेजिस्टेंस यहाँ लगी हुई है और यहाँ से ये इस वाले पॉइंट से 14 वोल्ट यहाँ आएंगे। और यहाँ एक डायोड लगा हुआ है, जो डायोड के द्वारा ये हमारे सीधे वोल्ट ये आएंगे और ये आ जाएंगे यहाँ पर। और ये आने के बाद ये एक रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस के थ्रू ये वोल्ट हमारे जाएंगे। यहाँ एक कैपेसिटर लगा हुआ है और कैपेसिटर के बाद ये हमारे वोल्ट जा रहे हैं, ये सीधे आईसी के लिए जा रहे हैं ये वोल्ट, तब ये आईसी हमारी ऑपरेट होती है। और दोस्तों इसमें यही दिक्कत है कि जब यहाँ से वोल्ट हमारे ऑपरेट नहीं होंगे तो ये आईसी भला कैसे काम करेगी।
तो हम पहले इस सप्लाई को क्लियर कर लेते हैं, उसके बाद हम इसमें फिर चला के देखेंगे कि हमारी साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हुई नहीं। तो फ्रेंड्स देख सकते हो हमने ये रेजिस्टेंस यहाँ लगा ली है, और जैसे कि आपको दिख रहा होगा ये हमारा एक डायोड है जो हमने पहले से निकाल रखा है इसमें से, क्योंकि यहाँ रेजिस्टेंस लगाने के लिए जगह उतनी है। तो इस जगह हम इस डायोड को लगा लेंगे, और इसे लगाने के बाद फिर एक बार सप्लाई फिर से चेक कर लेंगे इसकी। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये हमने अलग से एक स्पीकर लगा रखा है, क्योंकि जो स्पीकर का जो इसका कनेक्टर है आप देख सकते हो ये पहले से बहुत छोटा है, और छोटे होने की वजह से ये लग नहीं पाएगा। तो हमने अलग से एक स्पीकर लगा रखा है, और अब हम इसको चेक करने जा रहे हैं और देखते हैं क्या दिक्कत हो सकती है इसकी। हम एक बार चेक कर लेंगे इसे। तो फ्रेंड्स हम इसके वोल्टेज को चेक करेंगे, और देख सकते हो हम कुछ वोल्टेजों को चेक करने के लिए ग्राउंड लगा लें। लगाने के बाद और ये जैसे हमारा यहाँ आ रहा है ये 19 वोल्ट की सप्लाई जो हमारी आ रही है आप देख सकते हो, और ये हमारे वोल्टेज यहाँ आने चाहिए, ये भी आ रहे हैं, सही आना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और ये वोल्टेज हमारे यहाँ आ रहे हैं। तो फ्रेंड्स ये जो वोल्टेज भी सही आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर भी ये कहीं ना कहीं कुछ मिसिंग तो हो रही है इसमें, और कोई भी आउटपुट हमें नहीं मिल रही है यहाँ पर। तो दोस्तों देख सकते हो ये हम आ गए हैं चिप के ऊपर। तो जैसे कि मैंने अभी आपको साउंड आईसी पे कवर करके दिखाया, वो आईसी ख़राब थी, उसकी रेजिस्टेंस वगैरह सप्लाई ब्रेक हो गई थी। तो रेजिस्टेंस लगा के मैंने सप्लाई तो ओके कर ली, लेकिन उसके बाद जब मैंने साउंड को चेक किया तब साउंड की तो प्रॉब्लम सॉल्व हो गई दोस्तों। लेकिन जब जो आप इस चिप को देख रहे हैं ये चिप आईसी है, इसमें से साउंड जो निकलता है तो यो साउंड इसमें से नहीं निकल रहा था। इसकी वजह से वहाँ जब एम्पलीफायर सिस्टम को जब तक हमें आउटपुट नहीं मिलेगी, तो तब तक यहाँ से आउटपुट नहीं निकलेगी, तब तक साउंड हमारा काम नहीं करेगा। तो इसमें से ऑडियो आउटपुट नहीं आ रही है। जब ऑडियो आउटपुट हमारी एम्पलीफायर हो जाएगी तो हमारी आवाज़ स्पीकर पे आ जाती है। लेकिन वहाँ सारा ऑडियो सिस्टम हमने सही कर लिया, लेकिन ये चिप जो ख़राब है इसमें से ऑडियो आउटपुट नहीं हो रही है, और ये ख़राब है दोस्तों, इसलिए ये प्रॉब्लम थी। और जैसे कि दोस्तों आगे का वीडियो भी ये नहीं बन पाया, क्योंकि कस्टमर का कहना है कि इससे ज़्यादा खर्चा में नहीं करना है, इसका करीब 1000 रुपये का 800-1000 रुपये के आसपास का खर्चा आ जाएगा इसमें। तो कस्टमर कह रहा है कि इसे टीवी को हम नहीं बनवाएंगे और इसे बंद कर दो। और तो ये टीवी दोस्तों आगे का वीडियो आपको नहीं दिखा पाएंगे, पर दोस्तों कोई दिक्कत नहीं है, हमें समझना तो बस इतना ही होता है कि ये हमारी प्रॉब्लम है क्या और कैसे सॉल्व हो सकती है। तो दोस्तों आईसी जो ऑडियो आईसी ख़राब थी उसकी वजह से ये फॉल्ट हुआ था सप्लाई पे, और हो सकता है उसी का कुछ वोल्टेज शॉर्ट होने की वजह से इसकी ऑडियो जो आउटपुट ये चिप निकलती है वहाँ वापस जा। तो दोस्तों हमने आपको इसे बताया कि इसका हम फॉल्ट कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। रिपेयर तो हो ही जाती है, लेकिन फॉल्ट आइडेंटिफाई करना बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है दोस्तों। तो वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों कमेंट करके बताएं, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।